दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, अगर आपके इंस्टाग्राम पे दोस्तों कोई भी बंदा मैसेज करता है, दोस्तों एसएमएस करता है, तो दोस्तों आपको मतलब जो आपका मैसेज आता है उसका अगर नोटिफिकेशन नहीं बजता है, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ नोटिफिकेशन को कैसे ऑन करते हैं। दोस्तों अगर आपका नोटिफिकेशन का बेल दोस्तों बजना बंद हो गया, दोस्तों अगर ऑफ है उसे ऑन कैसे करते हैं। तो दोस्तों ज़्यादा टाइम न वेस्ट करते हुए चलते अपने इंस्टाग्राम की सेटिंग की और इंस्टाग्राम की सेटिंग की और जाने से पहले दोस्तों अगर हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अब देखिए दोस्तों, आपको क्या करना है, नोटिफिकेशन को ऑन करने के लिए आपको अपने इंस्टाग्राम को लेना है ओपन। इंस्टाग्राम को ओपन करने के बाद में जैसे कि दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, आपका यहाँ पर इंस्टाग्राम जैसे ओपन हो जाए फिर आपको क्या करना है, मेरा इंस्टाग्राम यहाँ पर ओपन हो गया है, फिर आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको ये प्रोफाइल मिलेगा दोस्तों इंस्टाग्राम के, इस पर आपको यहाँ पर कर देना है क्लिक। अब दोस्तों आप जैसे अपने प्रोफाइल पर क्लिक कर देंगे तो दोस्तों आपका यहाँ पर इंस्टाग्राम प्रोफाइल ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको 3 लाइन पर यहाँ पर कर देना है क्लिक। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको क्या करना है, आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी पे यहाँ पर कर देना है क्लिक। इस प्रकार से आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा दोस्तों दूसरे नंबर पे नोटिफिकेशन, इस पर आपको यहाँ पर कर देना है क्लिक। इस पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पर सेटिंग आगे निकल के जिस सेटिंग को दोस्तों हमें तलाश करना था, अब जैसे कि दोस्तों यहाँ पर लिखा है मैसेज, दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर मैसेज, इस पर आपको यहाँ पर कर देना है क्लिक। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों मैं आपको इंपॉर्टेंट बात बताना चाहता हूँ, जैसे कि दोस्तों अगर आपका कोई भी बंदा मैसेज करता है, दोस्तों अगर आपके वो उस मैसेज का नोटिफिकेशन बेल नहीं बज रहा है तो दोस्तों आपको यहाँ पर क्या चेक करना है, आपको यहाँ पर चेक करना है, आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पर ऑन है, आप देख सकते हैं ये वाला भी ऑन है और दोस्तों दूसरा वाला भी ऑन है, दोस्तों थर्ड नंबर का भी ऑन है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑन होना चाहिए दोस्तों, जितनी भी सेटिंग है दोस्तों यहाँ पर ऑन होनी चाहिए, यहाँ पर ऑफ नहीं हो दोस्तों। अगर दोस्तों आपका यहाँ पर ऑफ होगा दोस्तों, इस प्रकार से होगा तो आपका यहाँ पर नोटिफिकेशन बेल नहीं बजने वाला है। आपको क्या करना है, आपको ऑन कर देना है। आप जैसे ऑन कर देंगे दोस्तों आपको यहाँ पर सारी चीज़ें देखनी है दोस्तों, ऑन होनी चाहिए। फिर आपको यहाँ पर इस प्रकार से नीचे जाना है, आपको यहाँ पर मिलेगा दोस्तों एडिशनल ऑप्शन इन सिस्टम सेटिंग, इस पर आपको यहाँ पर कर देना है क्लिक। इस पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर एक सेटिंग और मिलेगी देखने के लिए, आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा दोस्तों इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों आपको यहाँ पर चेक करना है आपका शो नोटिफिकेशन, दोस्तों अगर इस प्रकार से ऑफ होगा तो दोस्तों आपको इस प्रकार से ऑन कर देना है। आपको दोस्तों अगर यहाँ पर कहीं बीच में दोस्तों इस प्रकार से मतलब अगर मतलब अनटिक है दोस्तों, मतलब ऑफ है, तो आपको ऑन कर देना है इनको। इसके बाद में आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा दोस्तों इंस्टाग्राम डायरेक्ट, इस पर आपको कर देना है क्लिक। अब दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब आपको यहाँ पर क्या देखना है दोस्तों, यहाँ पर भी दोस्तों सारी चीज़ें मतलब 3 प्रकार की चीज़ें मेरी ऑन है, आपको भी यहाँ पर ऑन कर दिए। तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा साउंड का ऑप्शन, अब आपको यहाँ पर करना है, यहाँ पर क्लिक करना है आपको क्लिक। इस पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर दोस्तों वो चीज़ दिखाई जाएगी जहाँ से आपके जो ट्यून दोस्तों सेट होती है दोस्तों। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर मिलेगा दोस्तों चॉइस ट्यून में आप क्लिक करने के बाद में आप दोस्तों अपने कोई भी मतलब गाना लगा सकते हैं दोस्तों, आपका म्यूजिक दोस्तों हो उसको आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। अब दोस्तों आपको यहाँ पर मिलेगा मतलब इस प्रकार से नीचे वाला ऑप्शन दोस्तों, इस पर आपको यहाँ पर कर देना है क्लिक। अब दोस्तों जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपके इंस्टाग्राम के नोटिफिकेशन की बेल की ट्यून आ जाएंगे दोस्तों, यहाँ पर अपनी ट्यून दोस्तों सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों आपने यहाँ तक तो समझ लिया, अब हम यहाँ से जाते हैं वापस। दोस्तों आपको थोड़ा सा यहाँ से वापस जाना है, आपको यहाँ पर आ जाना है, जैसे कि दोस्तों मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, आपको यहाँ पर आ जाना है। यहाँ आने के बाद में दोस्तों अब मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ बहुत इंपॉर्टेंट बात, जैसे दोस्तों आपका यहाँ पर मतलब पोस्ट दोस्तों अगर कोई प्रकार का मतलब कमेंट आ रहा है तो दोस्तों आपको यहाँ पर इस प्रकार से क्लिक कर देना है। आपको यहाँ पर भी दोस्तों मतलब ऑन कर देना है सारी चीज़ों को। आपको यहाँ पर दोस्तों क्या करना है, सारी चीज़ों को एक एक बार देखना चेक करके दोस्तों एक एक चीज़ को आपको चेक करना है, आपको यहाँ पर मतलब ऑन करनी है दोस्तों, सभी चीज़ों को आपको यहाँ पर ऑन कर देना है। तो यहाँ पर कॉल पे आ जाते हैं दोस्तों, कोई बंदा कॉल करता है तो हमें नोटिफिकेशन आ जाएगा, तो आपको यहाँ पर फ्रॉम एवरीवन पे कर देना है क्लिक। अब दोस्तों आपको यहाँ पर मैं बताना चाहता हूँ, आपको यहाँ पर जितनी भी सेटिंग मिल रही है दोस्तों आपको यहाँ पर सभी चीज़ों को ऑन कर देना है। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया, इसी प्रकार से दोस्तों नोटिफिकेशन अगर बेल नहीं बज रहा तो दोस्तों इसी प्रकार से नोटिफिकेशन बेल को ऑन करते हैं। तो दोस्तों आज की कुछ इसी प्रकार ये वीडियो थी, अगर वीडियो को पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।